श्री मीराबाई के जैसा संसार में कष्ट किसने सहा? मीरा ने कैसा जीवन में कष्ट सहा? भैया मीरा ने मेवाड़ त्यागा, सबने कष्ट दिया। मेवाड़ से मीरा वृंदावन चली गई और वृंदावन में गई तो वहां एक महात्मा रहते थे सनातन गोस्वामी। स्त्रियों से नहीं मिलते थे, नारियों से नहीं मिलते थे। मीराबाई वृंदावन पहुंची, श्री मीरा जी ने शिष्यों से कहा जाकर अपने गुरुदेव से कह दो मेवाड़ से मीरा आई है, उनका दर्शन करना चाहते। जैसे ही जाकर सनातन गोस्वामी जी से कहा कि मेवाड़ से मीरा आई है, आपका दर्शन करना चाहती है, उसी समय सनातन गोस्वामी जी ने शिष्यों से कहा जाकर कह दो मीरा से हमारे गुरुदेव नारियों से नहीं मिलते। शिष्यों ने जाकर कहा मीराबाई हमारे गुरुदेव नारियों से नहीं मिलते। मीराबाई ने जैसे ही सुना हंसकर कहती है, हंसने लगी। शिष्यों ने पूछा हंस क्यों रही हो? बोले इसलिए हंस रही हूं, मैंने तो बचपन से सुना था वृंदावन में पुरुष केवल एक ही है श्री कृष्ण, ये दूसरा पुरुष कहां से आ गया? यहां तो सब नारियां हैं। मैं तो ये देखती थी। जैसे ही जाकर कहा सनातन गोस्वामी जी से कि मीराबाई कह रही है पुरुष तो केवल एक परब्रह्म परमात्मा श्री कृष्ण है, ये दूसरा पुरुष कहां से आ गया? सनातन गोस्वामी जी ने पर्दा हटाया, दौड़कर भागे, मीरा के चरणों में लिपट गए। वो मीरा वृंदावन आई, खूब ताने से, खूब ब्रह में डूबी रही और लौटकर भगवान ने कहा मीरा अब द्वारिका चलो, अब हम द्वारिका ले जाना चाहते हैं। और मीराबाई जब द्वारिका पहुंची तो मीरा ने किसी से मिलना नहीं, केवल भगवान का भजन करना। भजन करते रहते मेवाड़ में अकाल पड़ने लगा, सूखा पड़ने लगा, जलवृष्टि नहीं हो रही। राजपुरोहितों ने कहा किसी भक्त का अपराध कर दिया, किसी भक्त का तिरस्कार कर दिया, इसलिए जलवृष्टि नहीं हो रही, अन्न नहीं उग रहा है, क्या करें? बोले जाओ भक्त का अपराध किया उस भक्त को मना कर लाओ। सारे राजपुरोहित समाज एकत्रित होकर मेवाड़ वासी जैसी द्वारिका पहुंचे प्राणनाथ तो मीराबाई के चरणों में गिर गए। मीरा लौट चलो मेवाड़, मेवाड़ सूना हो गया, मेवाड़ अनाथ हो गया, अन्न नहीं मिल रहा, जल नहीं मिल रहा, तुम्हारा अपराध कर दिया, चलो अब मेवाड़ बुला रहा है। मीरा ने कहा अब नहीं जाऊंगी, अब लौट कर नहीं जाऊंगा, नहीं चलो, हम अन्न नहीं खाएंगे, हम जल का त्याग कर देंगे, आप लौट कर नहीं गई। मीरा रोने लगी, ठाकुर जी से कहती नाथ जन्म दिया तो जन्म से इतने कष्ट दिए, मैंने सब कुछ सहा, वृंदावन बुला लिया, मैंने कहा अब तो सब सुख है, पर वृंदावन में भी इतना आनंद था, अब लौट कर नहीं जाना, चलो कोई बात नहीं, वृंदावन छोड़ाकर द्वारिका बुला लिया। अब तो सोचती थी चलो द्वारिका आ गए, अब तो सब आनंद है, अब कोई कष्ट नहीं है, पर द्वारिका आकर भी अब मुझे लौटाकर उसी संसार में ले जाना चाहती हो जिसको छोड़कर आई। पर मीरा को ये पता है मैं भक्तों को कष्ट नहीं देना चाहती, मेरे द्वारा किसी को कष्ट ना हो जाए। अनशन पर बैठ गया मेवाड़ का समाज। मीरा ने कहा चिंता मत करो, मैं प्रातः काल मंगला होने दो द्वारिका जी की, अपने प्रियतम से आज्ञा लूंगी, क्योंकि सच्चा भक्त कौन है जो भगवान से उनको विवश ना करे। भैया एक खानदानी बेटी कितनी दुख में हो, कितनी दुख में हो साहब, और जब वो मायके जाती है माँ बाप पूछते हैं क्यों पति के यहाँ कोई दुख है, ससुराल में कोई दुख? तो एक खानदानी बेटी अपने माँ बाप से कहती कोई दुख नहीं, सब बढ़िया, उसको दुख है, कष्ट है, ससुराल में अनुकूलताएं नहीं है, फिर भी कहती है बहुत अनुकूलता है, कोई कष्ट नहीं। अब वो उससे पूछे क्यों कष्ट बहुत है, एक बार माँ बाप से कह दे, तो क्या कहती है कष्ट तो बहुत है, और बूढ़े माँ बाप है, मैंने अपने कष्ट बता दिए तो ये जीते जी मर जाएंगे बेचारे, ये जीते जी मर जाएंगे, ये बूढ़े माँ बाप हैं। एक खानदानी बेटी कभी अपनी विपत्ति अपने माँ बाप से नहीं कहती, और एक भगवान का सच्चा भगत कभी अपना दुख अपने भगवान से नहीं कहता, कभी नहीं कहता जाकर मेरे को कष्ट बहुत है। गोपियों से पूछा कष्ट है, सबने गाया कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने, कष्ट दूर करो, प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः, कष्ट हरो, प्रणत क्लेश हरो। संसार ने कहा कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने, प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः।
गोपियों से पूछा दुख बहुत है, तुम भी कुछ कहो। तो गोपियों ने क्या कहा, हम कष्ट नहीं कहेंगे। बोले क्यों? उनने कहा कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय चा, नंद गोप कुमाराय गोविंदाय नमः। तो देवकी का है, नंद का है, हम बहुत सुखी हैं, बहुत आनंदित हैं। उसने कभी दुख नहीं कहा भगवान से। और मीरा वो है भगवान से दुख नहीं कह रही, विपत्ति बहुत है, भगवान से आज्ञा ले रही, नाथ हम तो संसार के जीव हैं, कुछ भी मांग लेंगे, आप हमको वही देना जो आपको प्रिय लगे। हम तो संसारी हैं। नन्ना सा बालक रोता है, मैया से कहता है ये भी दिला दो, ये भी दिला दो, बाबूजी ये खबर लूं। प्रातः काल हुई, आप लोग द्वारिका गए होंगे, भेंट द्वारिका में मीराबाई द्वारिकाधीश से भेंट द्वारिका में मिली। मीराबाई भेंट द्वारिका जैसी पहुंची, सारे वैष्णव दर्शन कर रहे थे, सब दर्शन कर रहे थे। आगे सबसे मीराबाई खड़ी है, आगे मीरा जी खड़ी हैं और श्री द्वारिकाधीश की मंगला हो रही है, द्वारकानाथ की मंगला हो रही। और ये मीरा का सबसे अंतिम पद है भैया। मीराबाई ने इसके बाद कोई पद नहीं गाया, ये सबसे अंतिम पद है मीरा का। केवल ये अंतिम पद द्वारिकाधीश के मंदिर में मीराबाई ने गाया। और ठाकुर जी से क्या कहती, नाथ मेवाड़ छुड़ाकर वृंदावन बसाया, वृंदावन छुड़ाकर द्वारिका बसाया, अब लौटा कर संसार में मत भेजो। ये मेवाड़ वासी अनशन पर बैठ गए हैं, मैं अगर लौट कर नहीं गई तो ये अपने प्राणों को त्याग देंगे। हे मेरे प्रियतम, आपको जो अच्छा लगे आप वह करिए। और मीराबाई क्या कह रही, साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे, साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे। मीरा कह रही साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे। ये नहीं कह रही कि मेरी इच्छा है, मीरा जी द्वारिकाधीश से कह रही साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे। आपको जैसा अच्छा लगे आप मेरी सुध वैसी लेना, मेरी इच्छा के लिए। क्यों? साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे, साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे। क्यों? तुम बिन मोरे और न कोई, तुम बिन मेरे और न कोई, तुम बिन मोरे और न कोई, तुम बिन मेरे और न कोई। कृपा रावरी कीजे, कृपा रावरी कीजे, कृपा रावरी कीजे, कृपा रावरी कीजे। साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे, साजन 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 सुध ज्यों जानो त्यों। ठाकुर जी से कह रही साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे। बोले क्यों? तुम बिन मोरे और न कोई, तुम्हारे अतिरिक्त मेरा इस संसार में कोई नहीं है। तुम बिन मोरे और न कोई, कृपा रावरी कीजिए। पर साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजिए। क्यों? अब स्थिति क्या है मीरा की? दिन में भूख नहीं लग रही, रात में नींद नहीं आ रही। दिन नहीं भूख, रैन नहीं निद्रा, दिन नहीं भूख, रैन नहीं निद्रा, दिन नहीं भूख, रैन नहीं निद्रा, दिन नहीं भूख, रैन नहीं निद्रा। यूं तन पल पल छीजे, यूं तन पल पल छीजे, यूं तन पल पल छीजे, यूं तन पल पल छीजे। साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे, साजन सुध ज्यों जानो त्यों लीजे।
नाथ दिन में भूख नहीं लग रही, रात में नींद नहीं आ रही, अरे एक एक पल वर्षों के जैसा व्यतीत हो रहा है, मेरी सुध लो। और अंत में मीरा क्या कहती है? मीरा के प्रभु गिरधर नागर, ओ मीरा के प्रभु गिरधर नागर, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, मिल बिछुड़न मत दीजो, मिल बिछड़न मत दीजे, मिल बिछुड़न मत दीजो, मिल बिछड़न मत दीजे, साजन सुध ज्यो जानो, साजन सुध ज्यो जानो त्यों साजन सुध ज्यो जानो त्यों। जैसे मीरा ने कहा साजन सुध ज्यो जानो त्यों लीजो, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, मिल बिछुड़न मत दीजो। एक बार मिल गए हो तो मिलकर फिर बिछुड़ना मत देना। जैसे ही कहा हजारों वैष्णव ठाकुर जी का दर्शन कर रहे, लोग कहते मूर्ति है। श्री द्वारिकाधीश को मीराबाई अपना पति मानती थी। उसी समय जितने लोग खड़े थे सबके नेत्रों पर अंधकार छा गया, कुछ दिख नहीं रहा। और उसी समय मूर्ति के मध्य में से द्वारिकाधीश चार भुजा बनाकर प्रकट हो गए। और कैसे आए? मीराबाई दुल्हा मानती थी, पति मानती, दूल्हे बनकर आए हैं, सेहरा सजा हुआ है, हाथों में मेहंदी लगी हुई है, दुल्हा बनकर आए और दूल्हा का भेष बनाकर प्रकट हो गए। मीरा के आगे हाथ बढ़ाया, मीरा अब लौट कर संसार में नहीं जाना, अब तुझे लेने के लिए मैं आया। ठाकुर जी ने भुजा फैला दी और जैसे ही भुजा फैलाई मीराबाई सा शरीर द्वारकाधीश की मूर्ति में समा गई। एकदम नेत्रों से अंधकार हटा, प्रकाश हुआ। देख रहे हैं मीरा यही खड़ी थी, कहां गई? मीरा नहीं है। और जैसे ही द्वारिकाधीश की मूर्ति की तरफ देखा तो धीरे धीरे साड़ी का एक छोर द्वारिकाधीश की मूर्ति में जा रहा है। देखा गुसाइयों ने, दौड़कर उस पल्लू को चीर को पकड़ने के लिए दौड़े, पर देखते ही देखते जितना पकड़ा उसी समय दिशा शरीर मीरा गिरधर की हो गई। जिसने कष्ट सहा है उसको भगवान जरूर मिले भैया। सहा है तो मिले हैं, इसलिए चिंता मत करना। आपने सब कुछ परिस्थितियों में भी भगवान का भजन किया है, ठाकुर जी आपको जरूर मिलेंगे।